दिल्ली के नवनिर्वाचित उप मुख्यमंत्री प्रवेश वर्मा ने उज्जैन में श्री महाकालेश्वर मंदिर में बाबा के दर्शन किए। वर्मा अपनी पत्नी के साथ मंदिर पहुंचे थे। मंदिर के पुजारी राजेश शर्मा व आकाश शर्मा ने नंदी हॉल में उनका पूजन करवाया। इस दौरान श्री महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति की ओर से विशेष सम्मान किया गया। उप प्रशासक एसएल सोनी सिम्मी यादव ने उप मुख्यमंत्री वर्मा को भगवान महाकालेश्वर का दुपट्टा व प्रसाद भेंट किया। दिल्ली विधानसभा चुनाव में नई दिल्ली सीट से जिस भाजपा प्रत्याशी प्रवेश वर्मा ने पूर्व सीएम अरविंद केजरीवाल को 4090 वोटों से हराया, वह प्रवेश वर्मा मध्य प्रदेश के धार के दामाद भी हैं। उनकी सास नीना वर्मा धार से भाजपा विधायक हैं। ससुर विक्रम वर्मा भाजपा के सीनियर लीडर हैं। वे केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। बहुत ही प्रशासन की बहुत ही उच्च यहाँ पे अच्छी व्यवस्था रही, बहुत ही साफ सफाई रही, बहुत देखकर अच्छा लगा और यहाँ पर बहुत ही अच्छे दर्शन हुए। तो मैं प्रशासन का, यहाँ की समिति का बहुत बहुत अपना हृदय से धन्यवाद करता हूँ कि आप जो कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हर हर महादेव।